हर साल कुछ ना कुछ वायरल चेंज आप अभी देखती होंगी मैम, हर जब सीज़न चेंज होता है, हर बच्चे को, हर किसी को एक ज़ुकाम सा होता है, उसका गला ख़राब होता है, आजकल एंटीबायोटिक लिख देते हैं, ओवर द काउंटर मिल जाते हैं, वो लोग लेना स्टार्ट कर देते हैं। ये क्या है? ये सब कुछ कोविड जैसे ही वायरसेस हैं जो अब रूप बदल के आ रहे हैं हमारी लंग कैपेसिटी को मारने के लिए। सो कुछ ना कुछ तो अब हमको सोचना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा कि एटलीस्ट अगर ये एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं तो इसको कैसे करें। अब एनवायरमेंटल तो मैं मानता हूं कि हैं, लेकिन जो मैन मेड हैं एटलीस्ट हम उनको तो खत्म कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।